अस्सलाम वालेकुम जी। ये जी हमारा कैंप है जी। तो ये रात हम लेट हो गए इधर खानसपुर में, तो ये लगाने में देर हो गई। रात 11 बज गए थे यहाँ। तो ये दूसरा ये जो कैंप था ये इसका पूरा फ्लायर हम लाहौर में भूल गए, तो ये फिर लगा नहीं सके। तो फिर असलम तो फिर गाड़ी में सो गया था। तो रात माशाल्लाह अच्छी गुजर गई। तो ये इन्होंने GDA ने जो गवर्नमेंट KP के इन्होंने यहाँ कैंपिंग का यहाँ लोग आके ठहरते हैं, तो वो वाशरूम्स भी बनाए हैं, इसमें सोलर पैनल्स भी लगाए हैं जो ब्लू रंग के आपको नज़र आ रहे हैं। और ये चारों तरफ से ये पाइन ट्रीज़ में घिरा हुआ है और काफ़ी बड़ा ये पार्क है, ग्राउंड है। और ये देखेंगे, और यहाँ क्रिकेट भी खेलते हैं लोग।